All India Cine Workers Association has written to Prime Minister Narendra Modi seeking a ban on Adipurush screening in theatres and OTT platforms in the future. The letter reads, and I quote, "We need FIR against director Om Roth, dialogue writer Manoj Muntashir Shukla and the producers of the film." The letter further stated that Adipurush, with its screenplay and dialogue, is defaming the image of Lord Ram and Lord Hanuman. The letter says, and I again quote, "Adipurush movie is hurting religious sentiments of Hindus and Sanatan Dharma. Prabhu Shri Ram is a god for everyone in India, no matter what religious faith one comes from. This movie depicts Lord Ram and even Ravana, who looks like a character of a video game, with dialogues hurting every Indian in a country and across the globe. Actor Prabhas, Kriti Sanon and Saif Ali Khan shouldn't have been part of such a disgraceful movie ever made in the history of Indian cinema. Adipurush is a complete disaster of our faith in Sri Ram and Ramayan." Seers in Ayodhya demanded an immediate ban on Adipurush, saying its dialogue made their blood boil as different parts of Uttar Pradesh witnessed protest against the film on Monday. Ayodhya seers, believed to be the birthplace of Lord Ram, alleged that the film was made as part of a foreign conspiracy against Hinduism and its culture. Acharya Satendra Das, the chief priest of the Ram Temple in Ayodhya, said, and I quote, "The film's dialogues makes our blood boil. The film should be banned immediately. The government should ensure that this does not happen again." He alleged that in the movie, the characters of Ram, Hanuman and Sita have been shown as Muslim characters. It has been done intentionally. Mahant Ramdas, the chief priest of the Hanuman Gari temple in Ayodhya, alleged that the film was made under a foreign conspiracy against Hindu religion and culture. He said, and I quote, "The dialogues delivered by the characters playing Lord Ram, Lord Hanuman and Goddess Sita will destroy the ideal culture of Ramayana. We urge the center that the film should be banned immediately. A religious film, before being cleared, should be reviewed by Hindu religious leaders. The film has been mired in controversy since the release of its teaser, as some Hindu groups objected the portrayal of Lord Ram and other characters. They alleged that the film was inaccurate and inappropriate and that it would hurt the religious sentiments of Hindu. The action film Adipurush, based on Sanskrit epic Ramayana, has come under strong criticism for making the Hindu mythology figures speak the language of street thugs. Adipurush's release has also been put on halt in Nepal. The film's release hit a snag as the screening was put on hold in cinema halls across Kathmandu and Pokhara following a controversy over a dialogue that calls Janki the daughter of India. Their regional mayor said, and I quote, "Until the line Janki is the daughter of India contained in the South Indian film Adipurush is removed, not just in Nepal but also in India, no Hindi films will be allowed to run in Kathmandu metropolitan city or Pokhran region." Well, what do you think about the controversy? Do let us know in the comment section below. But before that, if you like the information, then don't forget to like, share and subscribe to One India News. कथा से जो सबसे पहला पार्ट हम सीखते हैं वो है सब के मतों का सम्मान। हमने ये कहानी अपने तरीके से सुनाई क्योंकि हमें अपने ही तरीके से सुनानी चाहिए थी। जब महर्षि वाल्मीकि ये कथा लिखते हैं 7,500 वर्ष पहले तो उनका अपना तरीका है। उसके बाद हजारों वर्षों बाद बाबा तुलसीदास के हाथों में लेखनी आई। बाबा तुलसीदास ने उस कथा को अपने तरीके से, उसको पहले तो अपने अंदर आत्मसात किया और फिर अपने तरीके से सुनाई वो कहानी। उन्होंने महर्षि वाल्मीकि की तरह नहीं सुनाई। फिर हमने देखा आदरणीय श्री रामानंद सागर की रामायण, बहुत भव्य, बहुत ही अद्भुत रामायण वो हमें देखने को मिली। जब ओम राउत ने ये फिल्म बनाई और मैं इस फिल्म से जुड़ा तो हमारे पास भी अपना एक तरीका था बात कहने का, तो हम उस तरीके से बात कहना चाह रहे थे। हमारे साथ जो सबसे बड़ी चीज थी वो थी संप्रेषणीयता, कम्युनिकेशन, क्योंकि हम ये तो जानते थे कि ये देश राम के मूल्यों पर, राम के सिद्धांतों पर चलने वाला है। यहां किसी को राम बताने की जरूरत नहीं है, सब राम जानते हैं। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि जो नई पीढ़ी है, ये नए बच्चे कैप्टन अमेरिका और थॉर और मार्वल और डीसी के यूनिवर्स में पल बढ़ रहे हैं, ये राम की कथाएं नहीं सुनते। और अगर मैं ईमानदारी से कहूं, दिल पे हाथ रख के कहूं, तो कितने बच्चे हैं जो YouTube पे अपने खाली टाइम में लगा के रामानंद सागर जी की रामायण देखते हैं? आप पाएंगे शून्य, नहीं देखते बच्चे। मैं और आप देखते हैं,
मुझे आज भी देखनी है। अगर मैं घर जाऊं, मेरे पास आधे घंटे हों तो मैं एक एपिसोड देख डालता हूं बैठ के, लेकिन मेरे 12 साल का बेटा ये नहीं करता है। तो जो लक्ष्य था वो बस इतना ही था कि श्री राम की कहानी, जो इतने बड़े नायक हैं हमारे, उनसे बड़ा नायक क्या कोई हो सकता है? क्या कल्पना भी कर सकते हैं आप उससे बड़ा नायक आने की? वो नायक लोगों तक पहुंचे, ये जाने कि सिर्फ सुपरमैन हवा में नहीं उड़ता था, हमारे बजरंगबली उससे बहुत पहले उड़ते थे, 100 योजन का समुद्र पार कर जाते थे। हमारे बजरंगबली सिर्फ हल्क ऐसा नहीं था कि जो बड़ी बड़ी चीजें मारे और मुक्का और पहाड़ टूट जाएं, हमारे बजरंगबली द्रोणागिरी पर्वत उठा के उड़ जाते थे। ये सब हम लोगों को बताना चाहते थे। इतना सा ही लक्ष्य था कि हम नए हीरोज दे पाएं, असली हीरो, सनातन के जो हीरोज है, सनातन के नायक हैं, वो हम बच्चों को दे पाएं। ये हमारी यात्रा थी, ये हमारी कोशिश थी। जो लोग विरोध कर रहे हैं वो बोल रहे हैं आपने सिनेमैटिक लिबर्टी के नाम पे जो डायलॉग्स में जो एतराज कर रहे हैं वो आपने उसको इम्प्रूव नहीं किया, उसके साथ छेड़छाड़ कर दी। देखिए, पहली चीज तो ये कि पहले दिन से जब मैं पहली बार मीडिया के सामने आया था इस फिल्म को लेकर, तब से मैंने एक चीज कही थी कि ये वन वे ट्रैफिक नहीं है, टू वे ट्रैफिक है। हम उन फिल्म मेकर्स में हैं जो आपकी बात सुनेंगे। इस देश में और कोई फिल्म निर्माता ये दावा नहीं कर सकता कि उसने कोई भी संशोधन लोगों के कहने पे अपनी फिल्म में किया हो। हम पहले दिन से सुन रहे हैं, वादा किया हमने सुना। आपने देखा टीजर, आपने देखा था, और टीजर के बाद जब पहला ट्रेलर आया, पहले ट्रेलर पे तो हम सब ने देखा था कि डायलॉग्स पे तो आर्टिकल लिखे गए, बड़े बड़े डायलॉग्स पे तो बड़ी बड़ी न्यूज चली। जब वो भगवान श्री राम बोलते हैं कि हम अपने जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं, जब भगवान श्री राम कहते हैं कि आज मेरे लिए मत लड़ना, उस दिन के लिए लड़ना जब हजारों साल बाद तुम्हारी कहानियां सुनाकर माएं बेटों को बड़ा करेंगी, उस दिन के लिए लड़ना जब भारतवर्ष की किसी बेटी पर हाथ डालने से पहले दुराचारी तुम्हारा पौरुष याद करके थर्रा उठेगा, उस दिन के लिए लड़ना जब इतिहास में तुम्हारा नाम पढ़कर सम्मान से सर झुक जाएंगे, मर्यादा के लिए लड़ना। लड़ोगे तो आगे बढ़ो और गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय का भगवा ध्वज। ये सब डायलॉग्स इसी फिल्म के हैं, मैं कहीं बाहर से नहीं बोल रहा हूं। जब मां सीता अशोक वाटिका में हैं और रावण उनके ऊपर लगातार दबाव बना रहा है कि तुम इस यातना भरे जीवन से मुक्त होने के लिए सोने की लंका में चलो, मेरी पत्नी बन जाओ, मेरी रानी बन जाओ, और वहां मां सीता कहती हैं उसकी आंखों में आंखें डाल के कि रावण तेरी लंका में अभी इतना सोना नहीं है कि जानकी का प्रेम खरीद सके। ये सब इसी फिल्म का हिस्सा है, ये सब इसी फिल्म के संवाद हैं। तो इन संवादों पर अगर आपने तालियां बजाई, अगर आपको लगा कि मनोज मुंतशिर की लेखनी से निकले ये संवाद आपके राम के चरित्र को और आपकी मां सीता के सतीत्व को सही तरीके से प्रतिपादित कर रहे हैं, सही तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं, तो पहले तो इतने के लिए मेरी प्रशंसा होनी चाहिए कि मैंने बहुत अच्छा किया। फिर जहां आपको ये लगता है कि नहीं भाई, बजरंगबली के 5 संवादों पर पूरी कहानी है, 4,500 लाइनें मैंने गिनी तो नहीं है पर लगभग इतनी लाइनों के संवाद पिक्चर में हैं, उसमें से अगर 5 पे एतराज है आपको, तो ये 5 का एतराज मैं शिरोधार्य करता हूं। मैं इतने अहंकार में नहीं हूं, मैं ब्रह्मा नहीं हूं कि मैंने कलम उठाई, लेखनी से जो लिख दिया वही विधि हो गई। अरे बिल्कुल नहीं, मैं राम तत्व को समझने का प्रयास कर रहा हूं, मैं बजरंगबली को समझने का प्रयास कर रहा हूं। मुझे ऐसे दिखे, मुझे लगा बड़ी चंचलता थी उनके अंदर, मुझे लगा वो राम नहीं थे, वो बजरंगबली थे, राम भक्त थे। तो वो ह्यूमर लेके आते हैं राम कथा में, वो उसको बहुत रोचक बनाते हैं। उनके अंदर पर्वतों जैसा बल है, उनके अंदर हजारों अश्वों का वेग है, बल बुद्धि विद्या के देवता हैं, ऐसा नहीं कि उनकी कोई बुद्धि कम है। लेकिन इसके बावजूद जब वो बातें करते हैं, बड़ी सरलता से बात करते हैं, बड़े सहजता से बात करते हैं, बड़ी निश्चलता से बात करते हैं, बालक स्वभाव है उनका। जब आप रामानंद सागर जी की भी रामायण देखें, तो जब वो खड़े हुए हैं राम रावण के दरबार में और उनसे पूछता है रावण की तूने ये उत्पात क्यों मचाया, पूरी मेरी वाटिका उजाड़ दी अशोक वाटिका, तो कहते नहीं मुझे तो भूख लगी थी और मैं 100 योजन का समुद्र पार करके आया था, भूख लगी थी, मुझे फल दिखे मैंने खा लिए और फल खाने में टूट टाट गया सब कुछ। ये देख रहे हैं आप, क्या ऐसा भगवान श्री राम बोलेंगे? भगवान श्री राम जो बोलेंगे दार्शनिकता से बोलेंगे। तो मेरी फिल्म में भी आपने सहज बनाया उसे, आज के दौर के हिसाब से बनाया, नहीं पता जिनकी जन भावना आहत हुई है वो भी आपके अपने हैं, ऐसा नहीं कि जो विरोध करने के लिए तैयार थे, ये तो आपके सपोर्टर होते, उसी में से 10-20% जो लोग विरोध कर रहे हैं उनकी जन भावना का आदर करते हुए आपकी कंपनी जो प्रोड्यूसर है टी सीरीज, उन्होंने भी एक बयान जारी किया है, शायद आप कुछ बदलाव करने वाले हैं, कुछ डायलॉग। वो बयान सबसे पहले मेरी तरफ से आया, आपका ट्वीट जी जी, तो टी सीरीज का भी एक बयान आया जी, इसको सम्मान करते हुए कुछ आप इसमें बदलाव करने वाले? बिल्कुल, 5 डायलॉग पे आपत्ति है, मैं 5ों बदल रहा हूं, 100%, ये नहीं कि आधा अधूरा। मैं अपने संवादों के पक्ष में अनगिनत तर्क दे सकता हूं, लेकिन मेरे तर्क देने से आपकी पीड़ा कम नहीं होगी। अगर आपको कुछ दुखा है, अगर आप आहत हुए हैं, आपका आहत होना मेरे लिए बड़ी बात है। मेरा अहंकार एक लेखक के तौर पे कि मैंने तो भाई लिख दिया, ये बहुत छोटी बातें हैं। इन छोटी बातों में मैं नहीं फंसता, मैं समझता हूं फिल्म लोगों के लिए बनाई जाती है, लोगों को पसंद आई
तो अच्छी बात है, और अगर लोगों को कुछ अंश कुछ पार्ट नहीं पसंद आया तो हमारा कर्तव्य है कि हम उसमें परिवर्तन कर पाए तो करें, कभी कभी संभव नहीं होता। लेकिन मैं इस बात को, ये बहुत अच्छी बात है कि मेरे डायरेक्टर ओम राउत, मेरे प्रोड्यूसर श्री भूषण कुमार, ये एक लॉजिस्टिकल नाइटमेयर है कि जो पिक्चर लगभग 10,000 थिएटर्स में रिलीज हो चुकी हो, अब उसमें कुछ संवाद बदले जाएं, ये फैसला हर कोई नहीं ले सकता। वही ले सकता है जो जनता का सम्मान करता है, जो सनातन का सम्मान करता है, और इसीलिए हम वो डायलॉग्स बदल रहे हैं। बहुत जल्द मुझे लगता है कि लॉजिस्टिकली सब क्लियर होने के बाद अगले 2 से 3 दिनों में ये डायलॉग्स थिएटर में होंगे। Subscribe to One India channel and never miss an update.